ये देखिए कंप्रेसर को कितना मोहब्बत से नॉर्मल किया जा रहा है। हाई टेम्परेचर कंप्रेसर किया हुआ है। तो इसे नॉर्मल करने के लिए सारा कंपनी का टेक्नीशियन एक कंप्रेसर के पीछे लगे हुए हैं। ये जीती कंप्रेसर है। ये कंप्रेसर में 7वां जन्म में इसके साथ ये हरकत किया जा रहा है। ठीक है। 7वां जन्म, 8वां नहीं मांगेगा बस। तो ये कंप्रेसर के बारे में क्या कहना चाहते हैं आप? इसको हम दरख्वास्त कर दें, कहाँ हो जाओ, खसारा मत करो। हमारा कौन सा खसारा है इसमें? पैसे पैसे पैसे